अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक एक ऐसे हर्बल प्रोडक्ट के बारे में है जो कि बच्चों के नज़ला ज़ुकाम और खांसी ख़त्म करने के लिए बहुत मौजू है। प्रॉपर हर्बल बेस्ड है, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फूलों के हरकियात से ये तैयार किया हुआ है। और ऐसे बच्चे जिनको मौसमी नज़ला हो जाता है, ऐसे बच्चे जिनको डस्ट से एलर्जी हो जाती है और नज़ला हो जाता है, उनको नाक उनकी हर वक्त बहती रहती है, गला उनका ख़राब रहता है, ऐसे बच्चों के लिए ये सिरप बहुत ज़बरदस्त है। इसका उन्हें ये फ़ायदा होगा कि एक तो गनूदगी नहीं होगी, घबराहट नहीं होगी। अक्सर छोटे बच्चे को सिरप पिलाएं तो उसको कह आने लग जाती है। मीठा शदीद सिरप है, लेकिन इसकी खसूसियात, ये मिठास इस वजह से है इस सिरप के अंदर कि इस सिरप की जो मिठास है वो टोटली उसके फूलों के अर्क की वजह से है। फूलों का अर्क ऐसा इसके अंदर डाला हुआ है कि इससे आपके बच्चे का ना गला कड़वा होगा, ना उसको मुंह में कड़वाहट आएगी और ना ही उसका मुंह खट्टा होगा। सिरप बड़ा लाजवाब है। सिर्फ़ और सिर्फ आपको 1 से 1.5 चम्मच पिलाना होगा, सुबह दोपहर शाम। छोटे बच्चों के लिए भी मौजू है, बुज़ुर्ग भी पी सकते हैं, बड़े भी पी सकते हैं। लेकिन ये खांसी का और नज़ले का एक ऐसा प्रोडक्ट है कि अगर आपने इसे एक बार इस्तेमाल कर लिया कि दोबारा आपको किसी और चीज़ की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस सिरप के साथ आपको किसी एंटीबायोटिक को लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस सिरप के साथ ना ही किसी इंजेक्शन लगवाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही आपके बच्चे को तंग होना पड़ेगा सारी सारी रात जागना। बाकी अगर इससे बिल ज़रूरत कोई साथ आप एंटीबायोटिक दें कि बच्चे को अगर बुखार हो या खांसी हो तो अपने डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर एक बार लें। और ये सिरप आपको हर जगह से पूरे पाकिस्तान में मिल जाएगा इंशाअल्लाह। ऑनलाइन दुकानों से भी मिल जाएगा, ऑनलाइन जो मेडिकल स्टोर्स हैं, बड़ी बड़ी फार्मेसीज़ हैं, हर छोटी बड़ी दुकान पे ये आराम से आपको मिल जाएगा। इस सिरप की एक और ख़ूबी वो ये है कि ये प्लास्टिक बॉटल में है, गिर के टूटने का भी ख़तरा नहीं होगा। जो बच्चे अक्सर शिकायत करते हैं कि हमारा मुंह कड़वा हो जाता है दवाई पीने के बाद, तो वो बेफ़िक्र हो जाएं। ऐसा वीआईपी सिरप है ये कि इसे पीने के बाद ना उनका मुंह कड़वा होगा, ना उनका गला खट्टा होगा। बड़े शौक़ से बच्चों ने सिरप पीना है। नज़ला तो फिशुम हो जाएगा ना बिल्कुल। नज़ला और खांसी, रनी नोज़, सॉर थ्रोट, ये सब खूबियों से ये लबरेज़ है। उनको ये, हमारे बच्चों को ये इसी वजह से ज़्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि ये स्ट्रॉबेरी बेस्ड होता है, इसके अंदर स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है। स्ट्रॉबेरी फ्लेवर अक्सर बच्चे बहुत शौक़ से इस्तेमाल करते हैं क्योंकि थोड़ा मीठा मीठा होता है, इस वजह से। आप एक बार ज़रूर ये सिरप इस्तेमालें। हम आइए अब हम अपने सिरप की तरफ चलते हैं, देखते हैं ये कैसी पैकिंग है इसकी और दिखने में किस तरह लगता है। आइए, ये है हमारा सिरप कोल्डीज़। इस सिरप को जो डिज़ाइन किया गया है वो इसीलिए किया गया है कि उन बच्चों को जिन्होंने सुबह स्कूल जाना होता है और माएँ उनको सिरप नहीं पिला के भेजती कि हमारा बच्चा जाकर स्कूल में सो ना जाए, तो उन्हीं बेसिस पे ये सिरप को डिज़ाइन किया गया है। ये गनूदगी से मुबर्रा है सिरप, नॉन सेडेटिव, यानी इससे बच्चों को गनूदगी नहीं होगी। अगर नोज़ बह रही है, अगर उनको फ्लू है, हल्की हल्की कफिंग है, तो वो भी इससे ठीक हो जाएगी। जड़ी बूटियों का ये बना हुआ है, जो पत्ते आपको ऊपर नज़र आ रहे हैं ना, इन्हीं पत्तों का ये बना हुआ है। 6 साल से 12 साल के बच्चों के लिए ये सिरप मौजू है। आप इस सिरप को ज़रूर आजमाएं और हमें अपना फ़ीडबैक बताएं। हम ज़रूर आपके लिए अच्छी चीज़ें लाते रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।